गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम भुवनेश्वर के सबसे फेमस स्पॉट में नंदनकनन जू एक्सप्लोर करने वाले हैं। यहाँ का नेचर वाइब लिटरली अमेजिंग है। अगर आप भुवनेश्वर आ रहे हो, दिस प्लेस इज अ मस्ट विजिट। देखो गाइस, इतना क्लोज से टाइगर देखने का मजा ही कुछ और है। और हाँ, यहाँ रिफ्रेशमेंट ऑप्शंस भी हैं। चिलिंग वाइब्स ऑन पॉइंट। यहाँ का लेक व्यू काफी पीसफुल है। थोड़ा चिल करते हैं, थोड़ा एक्सप्लोर करते हैं। अगर आप भुवनेश्वर विजिट करते हो, ये जगह स्किप मत करना। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब फॉर मोर ट्रैवल व्लॉग्स।